सिरप को नहीं बढ़ुची भय तमिलनाडु और मध्यप्रदेश पर कोल्ड्रिफ कप सिरप बैन करिछि केरल। लैबोरेटरी परीक्षार औषध निम्नमानर एवं अपमिश्रित होता पर यह पदक्षेप नि कप सिरप रे मिसुछि जीवन नेला भली डाइथिलिन एवं ग्लाइकल। एसहित मासक भितर मध्यप्रदेश और राजस्थान में कप सिरप पी 11 जन शिशुंकर मृत्यु घटना सारा देश में आतंक सृष्टि करिछि, जहां लेकिन गाइडलाइन जारी करा जाइछि। संपृक्त फार्मा कंपनी औषध वितरण उपर कर्तृपक्ष रोक लगाई। तमिलनाडु में विवादीय सिरप कोल्ड्रिफ बिक्री उपर प्रतिबंधक लगी। राजस्थान सरकार राज्य औषध नियंत्रकों को निलंबन कर कंपनी औषध बंटन को बंद कर 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कप सिरप न देवाकू केंद्र सरकार पक्षर गाइडलाइन जारी होईछि। समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल को मार्गदर्शिका जारी करिछि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय। समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल सरकार और डाक्तरखाना गुड़िक ए मार्गदर्शिका कड़ाकड़ी भाव पालन करने कहुଯାଇଛି। सर्दी और काश कप सिरप न देवाई कर्तृपक्ष परामर्श देते। मध्यप्रदेश कप सिरप नमूना अधिक परीक्षा लैबोरेटरी को पठाई। साधारणतः 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कप सिरप सेवन पर सुपारिश कराଯାएनि। केवल वयस्कों को डॉक्टर परामर्श क्रमे कप सिरप दे परिबे।